सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की वीडियो में हम खेलने जा रहे हैं सबवे सर्फर्स। तो गाइस, मैंने अपना टारगेट रखा है 500 कॉइन्स कलेक्ट करने का। तो चलो 500 कॉइन्स कलेक्ट करते हैं। तो गाइस, अभी सिर्फ मेरे 180 कॉइन्स कलेक्ट हुए हैं और अभी मुझे 500 कॉइन्स कलेक्ट करने हैं। तो गाइस, अभी मुझे जंपिंग शू मिल चुका है। गाइस, मुझे इंस्टेंट बॉक्स मिला था अभी। तो गाइस, अभी मेरे 308 कॉइन कलेक्ट हुए हैं। तो गाइस, मुझे लगता है मैं 500 कॉइन्स कलेक्ट कर सकती हूँ। तो गाइस, मेरे 404 कॉइन्स कलेक्ट हो गए हैं। तो गाइस, मुझे बस कुछ और कॉइन्स कलेक्ट करने हैं, फिर मेरे 500 कॉइन्स कलेक्ट हो जाएंगे। तो गाइस, मेरे 515 कॉइन्स कलेक्ट हो गया है। मैंने अपना टारगेट पूरा कर लिया है। तो मेरे ख्याल से मैं 600 कॉइन्स भी कलेक्ट कर सकती हूँ। ओ गाइस, हम आउट हो गए, पर मेरे 500 एंड कुछ कॉइन्स मैंने कलेक्ट किए हैं। मैंने 558 कॉइन्स कलेक्ट किए हैं। तो मैंने अपना टारगेट पूरा कर लिया। तो आज के लिए बस इतना ही। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।